जिन लोगों को अक्सर ही कोल्ड, कफ या छींके या फ्लू जैसे सिम्टम हमेशा ही रहते हैं और बदलते मौसम के साथ उनको जल्दी ही इस तरीके की खांसी जुकाम की समस्या रहती है, तो मैं आपको ऐसी 2 दवाई बताऊँगी जिससे आपकी ये समस्या विदिन 2 टू 5 डेज़ में ठीक हो जाएगी। पहली मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम 30। इसको 2-2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको इस्तेमाल करना है। दूसरी है एलियम सीपा 30। इसको आपको 2-2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम 3 बार इस्तेमाल करना है। दोनों दवाइयों में 5 मिनट का गैप रखिएगा। ये दोनों दवाएँ आपकी फ्लू जैसे सिम्पटम्स को 2 से 5 दिन में ही ठीक कर देती है।